एक बिल्ली थी जो हमेशा उदास रहती थी क्योंकि उसके कोई बच्चे नहीं थे। लेकिन एक दिन उसने कई छोटे छोटे बिलौटे जन्म दिए। अब वह बहुत खुश थी और उन्हें प्यार से पालने लगी। जल्द ही बिलौटे बड़े हो गए और दिन भर मस्ती करने लगे। वे इधर उधर दौड़ते, खेलते और शरारतें करते। एक दिन माँ बिल्ली अपने बच्चों को लेकर सड़क पार कर रही थी। तभी एक तेज कार आई और उसका एक्सीडेंट हो गया। माँ बिल्ली मर गई। बिलौटे डर गए और जोर जोर से रोने लगे क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया था। अब तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो, वरना ये बिल्ली के बच्चे और ज्यादा रो देंगे।